गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। और गाइस, अभी मैं अचार के लिए जब मसाला भून रही थी तो मैंने मिर्ची भी भूना, तो उसके बाद मुझे बहुत ही खांसी आने लगा, इतना कि रोक ही दे रहा है, गले में अटक सा जा रहा है, पता नहीं क्या हो गया है। और गाइस, जो मैंने मिर्ची, जो सूखा मिर्ची था उसको मैंने भून के जब मिक्सी में तो पूरा मिक्सी में पेस्ट किया, तो उसका जो पाउडर है ना, पाउडर आके सारा मेरे शरीर में उड़ के यहाँ पर सारा जगह, मतलब हवा के मुझे इतना ध्यान भी नहीं रहा कि पंखा चल रहा है, इसलिए जब मैं अचार में डाली थी ना तो सारा शरीर में उड़ के आ गया। तो पूरा ये सारा चल रहा है। तो गाइस, और उसकी वजह से मुझे खांसी भी आ रहा है, ऐसा लगता है मुँह के अंदर भी चला गया है मिर्ची के पाउडर। ऐसा लग उल्टी आ रहा है। मिर्ची जब भून रही थी ना, बहुत खांसी आ रहा था गाइस, नाक में, आँख पर, सब जगह चला गया। तो गाइस, इसी वजह से मुझे लगा मैं एक चैलेंज वीडियो बना लेती हूँ, जो खांसी चैलेंज। तो मुझे लगा खांसी हो रहा है तो मैं बना ही लेती हूँ, क्योंकि मैंने चैलेंज वीडियो आजकल बहुत ही कम देने लगी हूँ, इसलिए गाइस, सारा पूरा जलन हो रहा है शरीर को। पता नहीं क्या हो गया मुझे आजकल, मतलब ध्यान ही नहीं रहता है काम पर। अगर मैं पंखा बंद कर लेती तो फिर ये हालत नहीं होता है शायद। नाक में जलन हो रहा है, गले में जलन हो रहा है, ऐसा लगा मिर्ची अंदर चला गया है यहाँ पर। इसी जगह पर गाइस, वैसा ठीक लग रहा है। पानी भी पिया फिर भी पता नहीं क्या होगा। पता नहीं आप लोग क्या सोच रहे होंगे, मैं पहले इतना सारा चैलेंज वीडियो अपलोड करती हूँ और अभी नहीं करती हूँ। आप लोग रिक्वेस्ट करते तब भी नहीं बना रही हूँ। तो गाइस, रीज़न तो आप लोगों को पता ही है मैं किस लिए नहीं बनाती हूँ। और घर में भी बहुत किच होता है, मैं वीडियो बनाती हूँ तो इसलिए मतलब मन नहीं करता है। कोई सपोर्ट करता है तो अच्छा लगता है, हाँ घर वाले सपोर्ट कर रहे हैं, तो सारे सपोर्ट ना करे घर वाले, कम से कम एक इंसान तो कोई ऐसा हो जो सपोर्ट करे, तो इसलिए और बनाने का मन नहीं करता है। मतलब जब भी अच्छा मूड होता है तब सोचती हूँ बना लेती हूँ, बाद में फिर सोचती हूँ नहीं रहने तो नहीं बनाती हूँ।
ज़बरदस्ती काट रही हूँ, देखिए ऐसा नहीं है। जब भी गले में मतलब अगर खिचखिच का होता है और चैलेंज होता है तभी मतलब खांसी मुझे ज़बरदस्ती निकालना पड़ता है, क्योंकि अगर मैं नहीं खांसूँगी तो वो चीज़ अगर मिर्ची अंदर उसका पाउडर अगर है उसका झाग तो वो नहीं हटेगा, इसलिए मुझे खांसना पड़ रहा है। और ये गाइस सर्दी वाला खांसी नहीं है, क्योंकि मुझे बहुत दिन से सर्दी नहीं हुआ है और खांसी भी नहीं हुआ है, तो मिर्ची वाला खांसी। गाइस देखिए ना मेरे पूरे गाल पर क्या हो गया है, कुछ भी नहीं लगाती हूँ फिर भी पता नहीं पूरा दाना दाना सा ठीक ही नहीं हो रहा। तो गाइस खांसी तो आने वाला है नहीं, पता नहीं ये क्या हो रहा है। मिर्ची चला गया अंदर, मिर्ची का पाउडर। तो गाइस कल मैं ब्लॉग वीडियो अपलोड करूँगी और ये वाला वीडियो आज ही अपलोड करूँगी, तो आप लोग प्लीज़ गाइस मेरे ब्लॉग वीडियो को सपोर्ट कीजिए। मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के बोल रही हूँ, आप लोग देखते ही नहीं, प्लीज़ गाइस आप लोग देखिएगा। अगर आप लोग मेरे ब्लॉग वीडियो अच्छे से देखेंगे सब लोग, तभी तो मुझे मतलब थोड़ा सा मोटिवेट मिलता है कि हाँ मैं ब्लॉग वीडियो भी बनाऊँगी, चलो वीडियो में। आप लोग देखते ही नहीं हो, इसलिए मैं फिर से डीमोटिवेट हो जाती हूँ। तो गाइस ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ, क्योंकि मुझे खांसी तो आ नहीं रही, यहाँ पर बहुत सा जलन सा और दर्द सा स्टार्ट हो गया है, पता नहीं क्यों। तो गाइस प्लीज़ गाइस आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए, प्लीज़ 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 प्लीज़।